અમદાવાદના પાલડી ખાતે બે દિવસીય સર્વ ભક્તામર હીલર ગોષ્ઠીનો શુભારંભ પ્રકૃતિની રક્ષા અને માનવ જીવનના ઉત્થાન માટે વધુ ભક્તામર હીલરો મંગલ પ્રાર્થનામાં જોડાયા જૈન અનુષ્ઠાન સંસ્થા દ્વારા સર્વ ભવંતુ સુખીના સંકલ્પ સાથે તારીખ બાવીસ અને ત્રેવીસ જૂન બે હજાર ચોવીસ શનિ અને રવિવારના રોજ સવારે દસથી રાત્રિના આઠ વાગ્યા સુધી બે દિવસીય સર્વ ભક્તામાર ગોષ્ઠીનું આજે અમદાવાદના સુવર્ણ જયંતિ હોલ મહાલક્ષ્મી સોસાયટી પાલડી ખાતે શુભારંભ થયો છે ભારતભરના તમામ ભક્તામાર હિલરો અમદાવાદમાં એક ગોષ્ઠીના આયોજન રૂપે વિશ્વની મંગલકામના પ્રાર્થનામાં જોડાયા છે વર્લ્ડ રેકોર્ડથી સન્માનિત સંસ્થાના પૂજ્ય

वो यहाँ क्यों आए उनका आने का मेन मकसद ये है कि लोगों को ज्यादा से ज्यादा भक्त के बारे में मालूम हो और उनसे उनकी जो मानसिक आर्थिक शारीरिक पारिवारिक जो भी समस्याएं हैं वो उससे बाहर आए जो जो जिन जिनमें जो चैलेंज आए चाहे बिजनेस के व्यापार के पति पत्नी रिलेशन बच्चे नहीं हो रहे हैं शादियां नहीं हो रही हैं बिना किसी कैंसर के यहाँ पे तपोर धर्म रक्षित जी आचार्य उनको कैंसर हुआ था इतनी बड़ी मेरा नाम निकुंज गुरुजी है वर्षों तक मैंने तपोवन के अंदर संस्कृत प्राकृत जैनिज्म का अभ्यास किया है और आज गुरुदेव के आशीर्वाद से यहाँ पर भक्तामर हिलिंग समिति 2024 का निर्माण किया है जहाँ पर पूरे भारत भर में से रायपुर बेंगलोर बॉम्बे नागपुर और अलग अलग चार और अलग अलग राज्य से यहाँ पर 25 से भी ज्यादा टीचर आए हैं जिनके लाखों फॉलोवर्स हैं देश विदेश के अंदर जो भक्तामर हिंदी की एसो गाथा लहरा रहे हैं और इससे माध्यम से कई सारे स्टूडेंटों का एग्जाम के अंदर रिजल्ट पावरफुल आया है हेल्थ के अंदर इंप्रूवमेंट हुआ है परिवार के अंदर वसुदेव कुटुम्बकम की जो भावना है वो चरितार्थ हुई है और हमारा मिशन है कि एक करोड़ भक्तामर हिलर तैयार हो अच्छे व्यक्ति तैयार हो जिसके माध्यम से स्वस्थता बढ़े और प्रत्येक व्यक्ति समृद्ध बने पर्याप्त मात्रा में सभी के पास धन की प्राप्ति हो और उनके अंदर भक्तामर स्त्रोत्र जो मान तुम जी महाराजा चुम्बालिस अड़तालीस गाथाओं के द्वारा कर्मों के बंधनों को तोड़ते हैं मोक्ष पद को प्राप्त करते हैं स्वभाव के अंदर विनम्रता आती है संबंधों के अंदर मधुरता आती है और ऐसा कहा जाए कि